ਤੇ ਬਈ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਆ ਡੋਲਰਾਮਾ ਦਾ ਅਲਟੀਮੇਟ ਚੀਫ ਸਟੋਰ ਹੁਣ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਕੀ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਸਹਿਲਜੀਤ ਫਿਲਮਸ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੌਗ ਹੈਗਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਡੋਲਰਾਮਾ ਦਾ ਅਲਟੀਮੇਟ ਚੀਫ ਸਟੋਰ ਅਲਟੀਮੇਟ ਚੀਫ ਸਟੋਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਡੋਲਰਾਮਾ ਸਟੋਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਸਸਤਾ ਸਮਾਨ ਮਿਲਦਾ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਆਈਟਮਸ ਮਿਲਦੀਆਂ ਵਾ ਅੰਡਰ $10 ਅਤੇ ਸਸਤਾ ਸਮਾਨ ਜਿਵੇਂ $1 ਟੀ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਬਟ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਡੋਲਰਾਮਾ ਮੈਂ ਬਿਸਕਿਟ ਲੈਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਚਲ ਬਿਸਕਿਟ ਵੀ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਚਾਹ ਨਾ ਪੀਣੇ ਚਾਹ ਜਦੋਂ ਬਣਾਈ ਦੀ ਉਦੋਂ ਬਿਸਕਿਟ ਤੋਂ ਵਗੈਰਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੀਤੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਲੌਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਉੱਥੇ ਆਲਮੋਸਟ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਮਿਲਦੀ ਆ ਬਿਸਕਿਟ ਵਗੈਰਾ ਕੈਂਡੀਜ਼ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਗਰੋਸਰੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਰਤਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਨ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਮਾਨ ਹੁਣ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਕੀ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ ਹੁਣ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਬਸ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ ਤੁਰ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਵੇ ਲੋਨਸ ਨੋ ਸਾਰੀ ਗੈਪ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਲਗਭਗ ਮਾੜੀ ਮਾੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਮਾਰਚ ਮੁੱਕਣ 'ਤੇ ਆ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਠੰਡ ਅੱਜ ਵੀ ਬੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਸਮਾਨ ਘਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਦਿੰਦੇ ਆ ਟੋਇਲਟ ਸੀਟ ਰੱਖੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਦਾ ਰੱਖਿਆ ਪੁਰਾਣਾ ਗਲ ਬਜ਼ਾਰ ਆਣ ਕੇ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕ ਫਰਨੀਚਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਵਰਤਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸੋ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ ਵੈਸਟਵੁੱਡ ਪਲਾਜ਼ਾ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਫਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਗੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਆਹ ਵੇਖੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਨੋਅ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਆ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਸੁੱਟੀ ਹੋਈ ਆ ਇਹ ਆ ਜੀ ਵੈਸਟਵੁੱਡ ਪਲਾਜ਼ਾ ਅਤੇ ਉਹ ਆ ਬਈ ਡੋਲਰਾਮਾ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਮਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜੋ ਬੰਦ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਉਹ ਆ ਡੋਲਰਾਮਾ ਅਤੇ ਬਈ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਡੋਲਰਾਮਾ ਦਾ ਅਲਟੀਮੇਟ ਚੀਫ ਸਟੋਰ ਹੁਣ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਕੀ ਕੀ ਮਿਲਦਾ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਚੱਲਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਇਹ ਪਲਾਜ਼ਾ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੌਣਕ ਮੇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਗੱਡੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਓ ਕਰਾਓ ਵੇਖੋ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਗੱਡੀ ਅਤੇ ਵੀ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ ਡੋਲਰਾਮਾ ਇੱਥੇ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੂਰਤੀਆਂ ਚੋਕਲੇਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਸਮਾਨ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਯੂ ਵਿਲ ਗੈਟ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਸਮਾਨ ਵੀ ਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਲਈ ਸਮਾਨ ਹੈਗਾ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਟੋਇਜ਼ ਵੀ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਕਲਰਿੰਗ ਐਂਡ ਐਕਸੈਕਟਰਾ ਇਹ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਲਈ ਸਮਾਨ ਆ ਇਹ ਦੇਖੋ ਟੋਇਜ਼ ਚੱਲ ਲੋਕ ਲੱਗਾ ਚੱਲਦਾ ਬਣਾ ਬਣਾ ਇੱਥੇ ਮਤਲਬ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਰੱਖੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਲੈਣਾ ਹੈ ਬਿਸਕਿਟ ਬਟ ਆਈ ਵਿਲ ਸ਼ੋ ਯੂ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਇੱਧਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆ ਇਹ ਆ ਗਾਰਡਨ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਮਾਨ ਸੋ ਆ ਵੇਖੋ ਟੋਇਜ਼ ਉੱਥੇ ਮਿਲਦੇ ਅਤੇ ਜਸਟ $5 ਦਾ ਜੋ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਚੀਪ ਆ ਇੱਧਰ ਫਿਰ ਗਾਰਡਨਿੰਗ ਇੱਧਰ ਫਲਾਵਰਸ ਆ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਪੈਟ ਫੂਡ ਆ ਇਹ $2 ਦੇ ਪੈਟ ਫੂਡ $4.50 $4.50 $2 ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਅਗੇਨ ਪੈਟ ਦੇ ਟੋਇਜ਼ ਆ ਗਏ ਆਹ ਵੇਖੋ $3 ਦਾ ਸਿਰਫ ਹੈਗਾ ਇਹ $4.25 ਦਾ ਅਤੇ ਹਾਊਸ ਕਲੀਨਿੰਗ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ $1.75 ਦਾ ਸਿਰਫ ਡਿਟਰਜੈਂਟਸ ਵਗੈਰਾ ਪੋਚੇ ਵਗੈਰਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ $2 ਦਾ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਯੂ ਵਿਲ ਗੈਟ ਆ ਪੋਚੇ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਨੇ ਟਿਸ਼ੂਸ ਇਹ ਟਿਸ਼ੂ ਸਿਰਫ $3.75 ਦੇ ਦੋ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਨਾਲ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਭਾਂਡੇ ਵਗੈਰਾ ਜੇ ਲੈਣੇ ਆ ਫਿਰ ਡੋਲਰਾਮਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਜੇ ਕਾਫੀ ਸਸਤੇ ਮਿਲਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਹ ਵੇਖੋ ਭਾਂਡਿਆਂ ਦਾ ਸੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਵਾ ਵਗੈਰਾ ਚਮਟੇ ਵਗੈਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਆਹ ਤਵੇ ਦਾ ਰੇਟ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ
475 पैन का, तो नाइफ वगैरह तुम सब कुछ मिल जूगा, चम्मच वगैरह भी सब कुछ होंगे इतने 475 से पूरा सैट है चम्मच का। तुम टिफिन वगैरह भी मिल जाएंगे, $4.50 का टिफिन कंटेनर है तो कच्चे के ग्लासिस भी ने। बट मैं तुम्हें एक चीज कन्फर्म करता हाँ, इतने रेट घट हों, मतलब बाहर नहीं कि क्वालिटी भी लो होंगी, क्वालिटी वधिया होंगी इतने, जिवें कि उतों मिलता सू फ्रैशको तो वॉलमार्ट तो समार्ट उदा ही होंगे वा, बस एज कंपेयर टू दो स्टोर इतने सस्ता होंगे थोड़ा जहा, मतलब $10 दिन अंतर भी सिंह हैगी है, मतलब ये मतलब भी मिल जाएंगे तुम कपड़े ढंग के चैन। हूँ चलते हैं बिस्किट तो चॉकलेट साढ़े सैक्शन, फिर इतने देखो तुम एक चीज़ लगी मैनू कनेड कैनेडा के सुवेनियर्स भी मिल जाते हैं, पाके दिखावा तुम बिच कैनेडा। अपार्ट फ्रॉम तू इतें ईवन कि फोन के चार्जर भी मिल जाएंगे, लीड्स भी मिल जाएगियाँ, हैडफोन्स भी मिल जाएंगे, ये बहुत वधिया जिहा चीज़। $5 के हैडफोन ने फिलिप्स के, $4.25 के हैडफोन, $4.25 के हैडफोन लगे ने इतने सारे, $3 के कंप्यूटर का समान भी आ, टोर्च वगैरह सब कुछ है, स्टेशनरी का समान भी है, कॉलेज स्टूडेंट्स लिए पेन वगैरह हर एक चीज़ तुम्हें मिलेगी, बुक्स वगैरह कॉपियां तुम्हें मैं लगभग सारा समान दिखाता वा, बट बिस्किट एंड चॉकलेट सारा सैक्शन नहीं दिखाया, वो मैं दिखाता तुम्हें क्योंकि वो सैक्शन है जैसे अपने बंदे सब तरह शॉपिंग करते हैं। कैप्स भी मिल जाएंगी, हाँ वेखो कैप्स वगैरह, सॉक्स, टी शर्ट्स, मेकअप का समान भी है ईवन। तो यह भी बिस्किट सैक्शन, बिस्किट्स मेरे फेवरेट बिस्किट जो दिखा दिना ये है, ये बहुत वधिया होंगे ने, बट मैं लौंगा नहीं, बहुत शुगर ही होंगे है, शुगर बंद की अपना। ये कैंडीज ने सारिया कैंडीज हर तरह दियाँ, हाँ देखो तुम इतने मसाले भी मिल जाएंगे थोड़े बहुते, ये एक सीजनिंग मसाले $1 के सारे। तो जेडे बिस्किट मैं लैन आया मैनू लभन नहीं दे, मैं लैके आया क्रैकर होंगे नमकीन बिस्किट, हम लभन से नहीं पेड़, मैं की करा। सीरियल्स भी मिल जाएंगे, हर एक चीज़ हैगी इतने, चिप्स है हर तरह के चिप्स ने इतने, एवरीथिंग यू कैन गैट इन ए चीप प्राइस। हम अपने बिस्किट लभीए तो चलीए, तो बई जे मैं लैना बिस्किट वो तो लभे नहीं, ये मैंने टी बिस्किट लिखे तो सोशल टी बिस्किट, चलो आ ट्राई करते हैं, अदरवाइज मैं तो क्रीम वाले खाँदा हाँ, जो आंवले जो अपने आप फेवरेट एक चीज़ हो लं। सो बई आई गॉट टू आइटम्स, तो यही मैं लैना है बिस्किट चाह न, हम चलते हैं घर तक, मेरी एक असाइनमेंट हैगी बनानी है बहुत ज़्यादा जरूरी, अज सबमिट करनी, अदरवाइज आई विल बी गॉन। हाँ देखो चॉकलेट सारिया मिल जाए इतों, जड़े भी हर तरह के चॉकलेट है इतने, तो जोड़े भी बंदे इंडिया आते हैं ना चॉकलेट लैके, सब $1 मतलब लैके आते हैं ज $1 तो हर तरह की वरायटी क्योंकि इतने अवेलेबल होंगी है, तो वधिया रेट में कोई चीज़ खराब नहीं होंगी, वधिया होंगी। हम बिल कराने चल, इतने बिल भी आप करना पड़ता, स्कैन करिए, $1.50 का एक है, तो अभी हम पे करते हैं। नो बैग, तो अभी अपनी पेमेंट हो गई है, चल रहे हैं उन्हें भी मिल जाएंगे एयरपोर्ट वाले कुशंस बैग भी। तो भी बिस्किट मैं ले लिया जेडे मैनू चाहिए ही और तो लभे नहीं, मैं आई थिंक दो दिन पहले अभी उत्थे अवेलेबल थी, मतलब कि वो हाई डिमांड वाले बिस्किट है क्रैकरस, तो आप अगली बार आके लवेंगे, तुम्हें मैं दिखाता वो बच्चे साइकिल चला रहे, तो तुम्हें मैं दिखाता जो जो समान अंदर मिलता वा, तो ये काफ़ी वधिया रेट मिलता सब कुछ अंडर द $10, ईवन $5 के अंडर भी बहुत आइटम है वा, तो जिमें अजक का माहौल चलता पाया, रिसेशन चलता पाया, जॉब्स वगैरह घटिया, तुम भी $1 मा के समान लिया सकते जे, इतने जो मतलब बाहर नहीं कि समान की क्वालिटी भी लो होगी, समान की क्वालिटी बहुत वधिया होंगी है, तो बस रेट घट हों, तो तुम आके जिमें कि जोड़े लोग इंडिया तो भी आते हैं और भांडे वगैरह लैके आ जाते हैं, कोई लोड़ नहीं होती इन्हों की, इतने हर चीज़ मिलती है, तो $1 तो भी भांडे लै सकते जी, जो तुम सिर्फ काम चला
टिफन वगैरह एवरीथिंग इज अवेलेबल इन डोलारामा इन वेरी रीजनेबल प्राइस एंड यू कैन विजिट एनी टाइम। हम चलते हैं घर तो घर जाके बनाने चाह पीने बिस्कुट के नाल फिर बनाने अपनी साइड में। कॉफी फाइनली पहुँच गए हैं घर, चलते हैं अंदर। तो भी घर आके असाइनमेंट बना रहे हैं, असाइनमेंट अपलोड करने तो बाद चाह पानी पीवेंगे। फाइनली असाइनमेंट तैयार कर ली है, हम करते हैं अपलोड तो बनाते हैं। तो भी फाइनली अपन टाइम मिल गया चाह बना का, चाह बना लगे हैं। चाह पानी दिता तार, तो भाई चाह आप बनाई दी है अपने तरीके नाल। गया चाड़ा का टी बैग मसाला चाय एक पा दी है, इदा दूजा दूसरा भी पा दिए। तो भाई ये टी बैग पाने फायदा यह होंगे वा कि एक तो पतीला भी ज़्यादा गंदा नहीं होंगे, चाह पुनने भी नहीं बनती। तो ये जो टी बैग है मसाला बिच होंगे ऑलरेडी टाटा टी है, तो बहुत टेस्टी बनती। जे तुम स्ट्रोंग पी तो दो टी बैग पाओ एक कप लई, जे नॉर्मल पी लाइट तो एक टी बैग। चाह बनाते परौंठे बनाते हैं, भुख लग गई मैंने क्योंकि टाइम भी बड़ा हो गया वा। तो रोटी भी ये रेडीमेड परौने मिलते इतने, इतने बार कुछ नहीं करना होंगे, बस लिफाफा लाओ तो उतारो तो इनू तवे जाके तवे थोड़ा जहा ऑयल लगा लो या मक्खन घी तो चाह बनती भी है परौंठे। तो आप मक थोड़ा जहा नमक जवैन पाती परौंठे से ताकि टेस्ट जवैन वाले परौंठे बन जाए। ये भी अपना दुध चार भी आप रेडीमेड परौंठे खाईदे इदा बहुत टेस्टी होंगे सॉफ्ट। इन्ना आटा लैके आओ गुन्नो और चंगा कि परौंठे बना के खा लो फटाफट, तो चाह बना तरीका तुम्हें दस दिता अपना टी बैग पाओ। ये भी परौंठे अपने बन चुके हैं, तो मैंने फोन आ गया है इसलिए मैं तुम्हें पूरी प्रोसैस दिखा नहीं पाया क्योंकि मैं आई फोन वीडियो बना आई फोन ना करना। चाह भी अपनी बन चुकी है, हाँ चाह देखो ये सौखा तरीका होता है, फुटन की कोई लड़ नहीं करेक्ट पा दो। चाह आप थोड़ी पीनी है ज़्यादा पीनी दस देना फुट दस बीच सफाई बहुत जरूरी है। हम अपने देवे धो जो सवेरे बिस्किट तो भी सवेरे जो बिस्किट लेंदे टेस्ट करिए रोटी अपनी तैयार है तो फिल्म वेख लगे हैं। तो बिस्किट बहुत ज़्यादा स्वाद आ मूवी में कड़ी वेद दिखाते हैं मूवी आप वेख लगे हैं पठान। ये मूवी वेखांगे ना चाह तो रोटी खावे। तो बई ये अपना व्लॉग एक दिन मेरी लाइफ का जिस आप डोलारामा दिखाया, जो तुम्हें वीडियो थोड़ी बहुत भी चंगी लगी जरूर सबसक्राइब करो मेरे चैनल में साहजीत फिल्म्स में, तो लाइक कर देना वीडियो में। तो कोई नवी वीडियो फिर लैके आवेंगे जो टाइम लगा तो वजिया लगता रहना मेरा। और चलिए गुड बाय, टेक केयर, बी सेफ।